चेरी का बीज हवा से उड़ता हुआ जमीन पर आ गिरा। तेज धूप से बीज तड़पने लगता है। तभी एक जिराफ आता है और अपने मुंह से बीज को पानी देता तो बीज धीरे धीरे अंकुरित होता है। अब हर रोज और सभी जानवर भी पास की झील से पानी भरकर पौधे पर डालने लगते हैं। कुछ ही साल बाद मजबूत और लंबा चेरी का पेड़ बन गया। फिर जिराफ और सभी जानवर ने उसी पेड़ के नीचे अपना बसेरा कर लिया। एक दिन एक आदमी पेड़ को काट कर ले जाता है। बेचारे जानवरों का घर उजड़ गया। लेकिन अगले दिन उसी कटे हुए पेड़ से एक नया चेरी का पौधा उगाया। लेकिन जिराफ रोने लगा, किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।